दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल टेक ट्यूशंस में और मैं हूं आपका दोस्त नमन। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज मैं करने वाला हूं माइक्रोफोन्स का कंपैरिजन। मेरे पास ये WR800 है और दूसरा माइक्रोफोन है बोया का BY-M1। तो आज इस वीडियो में हम इन दोनों माइक्रोफोन्स का कंप्लीट कंपैरिजन करेंगे, देखेंगे कौन सा माइक्रोफोन आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो आप इस वीडियो को सबसे पहले तो एंड तक देखते रहिए। इनका मैं कंप्लीट कंपैरिजन करने वाला हूं जो कि 3 पार्ट्स में करेंगे। सबसे पहले पार्ट में मैं इन दोनों माइक्रोफोन्स की आपको लाइव ऑडियो सुनाऊंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि कौन सा माइक्रोफोन किस तरह की ऑडियो क्वालिटी देगा अगर आप इसे बाय कर लेते हैं। उसके बाद सेकंड पार्ट में मैं इन दोनों माइक्रोफोन्स का लाइव मॉनिटरिंग करके दिखाऊंगा बैकग्राउंड नॉइसेस की। तो मेरे सिस्टम में मैं आपको ऑडेसिटी सॉफ्टवेयर में इनकी दोनों की लाइव मॉनिटरिंग करेंगे कि बैकग्राउंड नॉइसेस कौन सा माइक्रोफोन ज़्यादा कैप्चर करता है, जिससे आपको फिर से पता चल जाएगा कि कौन सा माइक ज़्यादा अच्छा होता है। उसके बाद तीसरे पार्ट में मैं आपको अपनी पर्सनल ओपिनियन बताऊंगा। अगर आप पहली बार अपना माइक्रोफोन बाय कर रहे हैं या फिर आप कंफ्यूज हैं इन दोनों के माइक्रोफोन्स के बीच में, तो मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा माइक्रोफोन आपको लेना चाहिए। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इससे पहले भी मैं WR800 ये बोया का BY-M1 BM800 इन सभी माइक्रोफोन्स के इंडिविजुअल वीडियोस भी बना चुका हूं। अगर आप उन्हें देखना चाहें तो ऊपर आई कार्ड में आपको लिंक मिल जाएगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। और मैं इससे पहले WR800 का BM800 के साथ भी कंपैरिजन कर चुका हूं। अगर आप उनमें से कोई माइक्रोफोन का कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो वो भी आपको चैनल पे मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में दोस्तों इनका कंप्लीट कंपैरिजन करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इनका ऑडियो टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन से माइक्रोफोन की ऑडियो किस तरह से मिलेगी अगर आप इसे बाय करेंगे। तो दोस्तों अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हैं ये आप WR800 कंडेंसर माइक्रोफोन से सुन रहे हैं और इस समय मैंने इसे कनेक्ट कर रखा है अपने कंप्यूटर में। और ये ऑडियो मैं आपको बिल्कुल ओरिजिनल सुना रहा हूँ, इसमें कोई भी मैं छेड़खानी नहीं करूँगा, ना ही मैं इसमें कोई एम्पलीफिकेशन या नॉइस रिडक्शन करूँगा। तो बिल्कुल ओरिजिनल क्वालिटी की ये मैं ऑडियोज़ आपको सुनाने वाला हूँ। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि इस समय मैं इस माइक्रोफोन को फैंटम पावर सप्लाई के साथ यूज़ कर रहा हूँ। और आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने फैंटम पावर सप्लाई क्यों यूज़ किया। ये जो बोया का BY-M1 माइक्रोफोन होता है इसमें आपको एक्सटर्नल बैटरी लगानी होती है। तो ये माइक्रोफोन अपनी पावर बैटरी से लेता है, जबकि इस माइक्रोफोन को पावर देने के लिए आपको फैंटम पावर सप्लाई यूज़ करनी होती है। तो मेरे पास फैंटम पावर सप्लाई थी इसलिए मैं ये ऑडियो आपको फैंटम पावर सप्लाई के साथ सुना रहा हूँ। तो आपको पता चल गया होगा कि WR800 आपको किस तरह की ऑडियो क्वालिटी देगा। तो चलिए मूव करते हैं बोया के BY-M1 की तरफ। तो दोस्तों अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हैं ये रिकॉर्ड हो रही है बोया के BY-M1 माइक्रोफोन से और इसे मैंने अपने कंप्यूटर में कनेक्ट कर रखा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ठीक इसे उसी कंडीशंस में रखा है जिस तरह से मैंने WR800 को रखा था। सारी सेम टू सेम सेटिंग्स हैं और मैंने देखिए इसे पॉप फिल्टर की बैक साइड में उतनी ही दूरी पे लगाया है जितनी दूरी पे WR800 को यूज़ किया था। और ये वाली ऑडियो क्लिप भी मैं आपको बिल्कुल ओरिजिनल सुनाऊंगा, इसमें भी कोई छेड़खानी नहीं करेंगे, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि बोया का BY-M1 किस तरह से ऑडियो क्वालिटी आपको देगा। तो चलिए मूव करते हैं हमारे सेकंड कंपैरिजन में, जिसमें मैं आपको इन दोनों माइक्रोफोन्स की बैकग्राउंड नॉइसेस दिखाऊंगा अपने कंप्यूटर सिस्टम में कि इन दोनों माइक्रोफोन्स में अगर आप इन्हें बाय करते हैं यूज़ करते हैं तो कौन सा माइक्रोफोन किस तरह से बैकग्राउंड नॉइसेस कैप्चर करेगा। तो दोस्तों जल्दी से हम इन दोनों माइक्रोफोन्स की बैकग्राउंड नॉइसेस को भी चेक कर लेते हैं। मैं इन दोनों माइक्रोफोन्स को अपने कंप्यूटर में कनेक्ट करूँगा अलग अलग से और उसके बाद ऑडेसिटी सॉफ्टवेयर में हम इन दोनों माइक्रोफोन्स को 10-10 सेकंड तक प्ले करके देखेंगे, जिसमें मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा, हम सिर्फ चेक करेंगे कि ये बैकग्राउंड नॉइसेस को कैसे कैप्चर करेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे दोनों ही माइक्रोफोन्स ने बहुत ही कम बैकग्राउंड नॉइसेस को कैप्चर किया है। हालांकि बोया BY-M1 ने थोड़ी सी ज़्यादा कैप्चर की है, इसके पीछे भी एक रीज़न है। बोया BY-M1 एक ओमनी डायरेक्शनल माइक्रोफोन है, जिसका मतलब ये होता है कि ये वाला माइक्रोफोन चारों तरफ से ऑडियो को कैप्चर करता है। वहीं WR800 एक कार्डियोइड कंडेंसर माइक्रोफोन है, तो ये सिर्फ एक फेज से ऑडियो को कैप्चर करता है, बाकी तीनों तरफ से ये ऑडियो को कैंसिल कर देता है। तो दोस्तों आपने इन दोनों ही माइक्रोफोन्स का एक बेसिक कंपैरिजन देख लिया, जिससे आपको एक बहुत अच्छा एस्टिमेट मिल गया होगा कि ये दोनों माइक्रोफोन्स आपको किस तरह की ऑडियो क्वालिटी देंगे। तो अब बात करते हैं मेरे पर्सनल ओपिनियन की और आपको इन दोनों में से कौन सा माइक्रोफोन बाय करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं WR800 की। देखिए अगर आपका एक YouTube चैनल है या फिर अगर आप एक सिंगर हो या आपको बहुत अच्छी ऑडियो क्वालिटी चाहिए या फिर आप अगर वॉइस ओवर्स देते हैं, पॉडकास्ट करते हैं, तो आप बोया का BY-M1 मत लीजिए। उसके लिए आप WR800 ले लीजिए या फिर आपका जिस तरह का बजट है आप उस तरह से कंडेंसर माइक्रोफोन बाय कर लीजिए। ये वाला माइक्रोफोन अच्छी ऑडियो क्वालिटी कैप्चर करेगा इस माइक्रोफोन से। इसका मतलब ये नहीं है कि ये वाला माइक्रोफोन अच्छी क्वालिटी कैप्चर नहीं करता, लेकिन ये वाले जो माइक्रोफोन्स होते हैं इनकी कॉइल बड़ी होती है
और ये आपकी ऑडियो में छोटे छोटे नोट्स को अच्छे से कैप्चर करते हैं। तो अगर आप एक सिंगर हैं, आप वॉइस ओवर देते हैं जिसमें आपको आपकी ऑडियो क्वालिटी बिल्कुल परफेक्ट चाहिए, तो ये वाले माइक्रोफोन्स काम आते हैं, उसमें ये वाला माइक्रोफोन नहीं काम आएगा आपके। और इसमें आपको एक और ज़्यादा बेनिफिट होता है, अगर आप इस तरह का कोई कंडेंसर माइक्रोफोन बाय कर लेते हैं तो बाद में आप इसे जितना मर्जी चाहे अपग्रेड कर सकते हैं। तो मान लीजिए आप इसे पहले साउंड कार्ड के साथ यूज़ करते हैं, उसके बाद अगर आपके पास और ज़्यादा बजट है, आप और ज़्यादा अच्छी क्वालिटी चाहते हैं, तो आप फैंटम पावर सप्लाई बाय कर सकते हैं। और अगर आप उससे भी सेटिस्फाइड नहीं होंगे तो आप उसके बाद कोई अच्छा सा महंगे वाला ऑडियो इंटरफेस बाय कर सकते हैं, जिससे आप बिल्कुल प्रोफेशनल लेवल की ऑडियो क्वालिटी सुन पाएंगे। और दोस्तों, जो लोग गेमर्स हैं, जो गेमिंग करते हैं, उनके लिए भी मैं इसी तरह का माइक्रोफोन सजेस्ट करूंगा। जैसे अभी देखिए मैंने इसे स्टैंड पे लगा रखा है अपने कंप्यूटर टेबल पे, तो आप इस तरह से इस माइक्रोफोन को लगा के बड़े आराम से अपनी गेमिंग कर सकते हैं। ये माइक्रोफोन ज़्यादा बेटर है आपके लिए। अब बात करते हैं बोया के BY-M1 की। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इस माइक्रोफोन को मैंने अभी कुछ दिन पहले ही बाय किया है, लेकिन जब से मैंने इस माइक्रोफोन को बाय किया है मैं अपनी वीडियोस में ज़्यादातर इसी माइक्रोफोन को यूज़ कर रहा हूँ। जैसे अभी भी इसी माइक्रोफोन से आप ऑडियो सुन रहे हैं। इस माइक्रोफोन को मैं ईजी टू यूज़ माइक्रोफोन बोलता हूँ। ये माइक्रोफोन यूज़ करना इतना ज़्यादा ईजी है, वो मैं आपको बताऊँगा किस लिए। सबसे पहले तो आप इसके 3.5 mm जैक के साथ आप इस माइक्रोफोन को नियरली किसी भी डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपका मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, कंप्यूटर, कैमरा, कोई भी ऑडियो रिकॉर्डर, आप किसी के भी साथ इस माइक्रोफोन को डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। वही अगर आप इस माइक्रोफोन को यूज़ करते हैं, ये वाले माइक्रोफोन्स कभी कभी आपके स्मार्टफोन के साथ काम नहीं करते, और अगर आप इसे यूज़ करना चाहेंगे तो उसके लिए आपको देखिए साउंड कार्ड बाय करना पड़ेगा, आपको OTG केबल बाय करनी पड़ेगी। लेकिन ये वाला जो माइक्रोफोन है, आप इसे डायरेक्टली 3.5 mm के साथ प्लग कीजिए किसी भी स्मार्टफोन में, उसके बाद आप इससे रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। ये बहुत ज़्यादा बड़ा प्लस पॉइंट है इसका। जितने भी यूट्यूबर्स हैं जो अभी नए नए यूट्यूब चैनल बनाते हैं, तो वो अपने स्मार्टफोन से ही रिकॉर्डिंग करते हैं। बहुत से लोगों के पास तो लैपटॉप और कंप्यूटर नहीं होता पहली बार जब वो यूट्यूब चैनल बनाते हैं, तो इसीलिए ये माइक्रोफोन मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप इसे बाय कर लीजिए, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा। और इसका सेकंड प्लस पॉइंट है इसकी वायर की लेंथ। आपको इसके साथ 20 फीट की वायर मिलती है जो आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। अगर आप आउटडोर में शूट करते हैं तो इसकी 20 फीट की वायर आपके बहुत ज़्यादा ईजी कर देगा आपके काम को। तो अगर आप कैमरे को बहुत ज़्यादा दूर रखेंगे, आप प्रैंक्स शूट करते हैं, किसी का इंटरव्यू ले रहे हैं, या फिर आउटडोर में जाके अपना वीलॉग बना रहे हैं, कुछ भी अगर वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो इसकी वायर आपके बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगी। ऑडियो को ये यहाँ से कैप्चर करेगा, ना कि आपके जो भी रिकॉर्डिंग डिवाइस होगा वीडियो का उससे कैप्चर करेगा। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी बात है इसकी, जो आपकी वायर की लेंथ मिलती है। और अगर आप इंडोर में यूज़ करेंगे तो कभी कभी ये सिर दर्द का भी काम करती है। तो मैं जैसे अभी इस टाइम भी इंडोर में यूज़ कर रहा हूँ, तो 20 फीट की वायर को संभालने में ही बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। और इसकी वायर की क्वालिटी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो अगर आपके ये पैरों के नीचे आएगी, या फिर अगर आप इसे प्रॉपरली मेंटेन करके नहीं रखेंगे, तो ये माइक्रोफोन ख़राब होने के चांसेस भी हैं। तो मैं आपको दोस्तों यही कहूँगा कि ये दोनों माइक्रोफोन्स अपनी अपनी कैटेगरी में बिल्कुल बेस्ट माइक्रोफोन्स हैं। मैं इन दोनों माइक्रोफोन्स को यूज़ कर रहा हूँ। ये वाला माइक्रोफोन तो मैं बहुत ज़्यादा टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, और ये माइक्रोफोन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो ये दोनों ही माइक्रोफोन्स बेस्ट हैं। इन दोनों के बजट के प्राइस के अकॉर्डिंग इनमें मुझे कोई भी कमी नहीं लगी। ये दोनों बेस्ट हैं अकॉर्डिंग टू प्राइस। तो प्राइस की तो आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। तो आप देख लीजिए, अगर आप एक सिंगर हैं, गेमर हैं, पॉडकास्ट के लिए चाहिए, आपको वॉइस ओवर देने हैं, अगर आपको परफेक्ट ऑडियो क्वालिटी चाहिए, इस माइक्रोफोन से ज़्यादा अच्छी ये वाला माइक्रोफोन देगा। और अगर आपको एक सिंपल सा माइक्रोफोन चाहिए जिसमें आप चाहते हैं कि ऑडियो थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइज़ कर लेंगे, लेकिन फटाफट से हम काम करना चाहते हैं, वीडियोस प्रोड्यूस करना चाहते हैं, या फिर आउटडोर जाके शूट करना चाहते हैं, तो मैं बोया का BY-M1 रेकमेंड करूँगा उन पर्पसेस के लिए। और दोस्तों, आप वीडियो के नीचे ज़रूर बताएं कि आपको इन दोनों माइक्रोफोन से कौन सा माइक्रोफोन ज़्यादा अच्छा लगा, आपको ऑडियो क्वालिटी किस माइक्रोफोन की अच्छी लगी, और आप कौन सा माइक्रोफोन बाय करना चाहेंगे। और अगर आप कोई बाय करना चाहेंगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके बाय कर सकते हैं। और दोस्तों, इससे पहले भी मैं बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूँ अपने चैनल पे, ये WR-800 के रिलेटेड, इस माइक्रोफोन के रिलेटेड इंडिविजुअली इनके ऑडियो टेस्ट किए हैं, मैंने रिव्यूज़ किए हैं, और BM-800 माइक्रोफोन यूज़ किया है। BM-800 का इस माइक्रोफोन के साथ कंपैरिजन भी मिल जाएगा। फैंटम पावर सप्लाई क्या होती है, फैंटम पावर सप्लाई कैसे यूज़ करनी है, साउंड कार्ड, ये सभी वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे। तो सबसे पहले तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, और बहुत सारे वीडियोस हैं आप उन्हें भी देख लीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।